Welcome to Histone Science Academy. In this tutorial, we'll be talking about absolute refractive index and some details regarding refractive index. पिछले tutorials में हमने reflection का phenomena देखा है, reflection के laws देखे हैं. उसके बाद में हमने देखा था refraction का phenomena. Refraction क्या होता है? हमने देखा था that when light travels or passes from one transparent medium to another transparent medium, there is change in the direction of light, जिसको हम refraction बोलते थे. हमने refraction के laws देखे हैं, और ठीक जिस समय हम refraction के laws देख रहे थे, उसी समय एक term coin हुआ था, एक term हमने पढ़ा था, जिसको हम कहते हैं refractive index. Refractive index का definition हम already देख चुके हैं कि it is the ratio of sin I upon sin R. लेकिन इस वीडियो में refractive index के बारे में थोड़ा और detail में बात करते हैं और exactly understanding निकालते हैं कि refractive index क्या होता है. तो consider करके चलिए, एक बार फिर से मैं आपको वही example देता हूँ. consider कीजिए कि ये एक vessel है और इसमें भरा हुआ है पानी, और अब देखते हैं कि ये एक ray of light है. ये ray of light इस vessel पे पड़ता है, इस point पे आता है. कंसिडर कीजिए कि ये एयर है, इट इज़ द फर्स्ट मीडियम, और ये सेकेंड मीडियम है जो कि वाटर है. तो लाइट एयर से वाटर में पेनिट्रेट करता है, और ये है पॉइंट ऑफ इंसिडेंस. पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे हम एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं, जिसको हम कहते हैं कि ये नॉर्मल है. ओके, एंड हम जानते हैं कि लाइट when travels from one medium to another medium, there is change in the direction of light. So light अपना direction change करेगा, deviate होगा, and this is something called as refraction. So हम जानते हैं कि angle between normal and incident ray, ये हमारा incident ray है, this is the incident ray. So angle between normal and incident ray, जिसको हम angle of incidence कहते हैं, it is denoted by I, and the second one is angle between the normal and refracted ray, जिसको हम small r से denote करते हैं, and this is the angle of refraction. Angle of refraction, तो हमने last time पढ़ा था जब हम refraction के laws देख रहे थे, उस समय हमने देखा था कि sin I upon sin r का जब हम fraction निकालते हैं, उस समय जो value हमको मिलती है वो हर medium के लिए constant होती है, और उसी को हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं. फॉर एग्जांपल, अभी यहाँ इसको और बेटर वे में अंडरस्टैंड करते हैं. कंसीडर कीजिए ए एक मीडियम है जो एयर है, एंड डब्ल्यू एक दूसरा मीडियम है जो कि वाटर है, एट द सेम टाइम आई आप जानते हैं, आई कंसीडर कीजिए कि I stands for angle of incidence. I का मतलब होता है angle of incidence. And assume कीजिए कि R जो है ये है angle of refraction. So A जो air medium है, W stands for another medium which is water, I stands for angle of incidence, and R stands for angle of refraction. तो इस केस में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है वो देखते हैं. अब एक स्टेटमेंट है जिसको आप थोड़ा ध्यान से सुनिए. मैं ये कहता हूँ दैट लाइट इज पासिंग फ्रॉम एयर टू वाटर. द लाइट इज पासिंग फ्रॉम एयर टू वाटर. सो इफ द लाइट इज पासिंग फ्रॉम एयर टू वाटर, देन the sin I upon sin R, yani fraction of sin value of angle of incidence to the sin value of angle of refraction will be constant. It is denoted by N. It will be constant, and it is called as refractive index. refractive index
it is called as refractive index. But refractive index of water, refractive index of water with respect to air, इसे मैं कहता हूँ कि ये होगा refractive index of water with respect to air. एक बार फिर से मैं आपको बता रहा हूँ that light is travelling from air into water. Light air से होते हुए water में जा रहा है, तो उस वक्त जब मैं sin I और sin R की value निकालता हूँ, यहाँ देखिए कि light जो है वो air से होते हुए water में जा रहा है, और water में जाके light bend हो रहा है, light अपना direction change कर रहा है water में जाने के बाद. तो इस condition में मैं जब sin I और sin R की value निकालूँगा, तो वो वैल्यू जिसको मैं कांस्टेंट कहता हूँ, वो वैल्यू होगी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स. ये वैल्यू होती है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर, विथ रिस्पेक्ट टू एयर. अब यहाँ क्वेश्चन ये है कि मैं इसको इस तरह क्यों कह रहा हूँ, मैं यूँ इसको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर विथ रिस्पेक्ट टू वाटर क्यों नहीं कह सकता. तो मैं इसको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर विथ रिस्पेक्ट टू वाटर नहीं कह सकता हूँ, इसलिए क्योंकि लाइट एयर से वाटर में जा रहा है, एंड एक्चुअल बेंडिंग जो हो रहा है लाइट का, जो एक्चुअल बेंडिंग लाइट का हो रहा है, वो वाटर में हो रहा है, एयर में नहीं हो रहा. हाँ, अगर अगर लाइट कंसिडर कीजिए कि वाटर से निकल के अगर एयर में जाता है, लाइट अगर वाटर से निकल के एयर में जाता है, तो इस समय जो बेंडिंग होगा, यानी एयर में जो लाइट का बेंडिंग होगा, उस वक्त मैं कह सकता हूँ दैट इट इज़ द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर विथ रिस्पेक्ट टू वाटर, और वो वैल्यू जो रहेगी एयर एंड वाटर के लिए कांस्टेंट रहेगी. तो यहाँ फिर से याद रखिए कि जब लाइट एयर से निकल के वाटर में जाता है, तब जो साइन आई अपॉन साइन आर की वैल्यू रहेगी, यहाँ पर दो मीडियम्स हैं, फर्स्ट मीडियम एयर है जहाँ से लाइट जा रहा है सेकेंड मीडियम में, यानी वाटर के अंदर में, तब मैं कहता हूँ कि जो साइन आई अपॉन साइन आर का वैल्यू निकलता है, जो कांस्टेंट रहता है, तो इसे मैं कहूँगा कि ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, इट इज़ द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर. ये कांस्टेंट होता है, इससे पहले भी हम लोग देख चुके हैं. तो कांस्टेंट का मतलब ये है, कंसिडर करके चलिए कि जब लाइट एयर से वाटर में जाता है, लाइट जब एयर से वाटर में जाता है, और उस समय जब मैं साइन आई अपॉन साइन आर का वैल्यू निकालता हूँ, तो कंसिडर कीजिए ये वैल्यू आता है 5. सो 5 जो रहेगा इट विल बी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर. इसका मतलब ये होगा कि जब भी लाइट एयर से निकल के वाटर में जाएगा, तो जो कांस्टेंट वैल्यू रहेगा वो हमेशा 5 ही रहेगा. हाँ, अगर लाइट वाटर से निकल के एयर में जाता है, उस समय साइन आई अपॉन साइन आर का जो वैल्यू होगा वो डेफिनेटली चेंज होगा. और मैं कंसिडर कीजिए कि वो वैल्यू अगर 10 रहता है, तो इस समय मैं ये कहूँगा कि इट इज़ द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर विथ रिस्पेक्ट टू वाटर. और फिर जब भी लाइट वाटर से निकल के एयर में जाएगा, तब ये वैल्यू हमेशा 10 का रहेगा. इसीलिए हम कहते हैं कि इसीलिए हमने कहा था कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है, इट इज़ द रेशियो ऑफ साइन आई अपॉन साइन आर, इट इज़ द रेशियो ऑफ साइन आई टू साइन आर, एंड इट इज़ कॉन्स्टेंट फॉर अ पर्टिकुलर पेयर ऑफ मीडियम. ये वैल्यू हमेशा एक पेयर ऑफ मीडियम के लिए ये वैल्यू हमेशा कॉन्स्टेंट रहेगा. फॉर एग्ज़ाम्पल, अभी जो हमने देखा इस रिसेंट एग्ज़ाम्पल में, जो पेयर ऑफ मीडियम है वो एयर एंड वाटर है, यानी कि लाइट एयर से निकल के वाटर में जाता है, इसीलिए मैंने इसको कहा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर, क्योंकि एक्चुअल बेंडिंग वाटर में हो रहा है, एयर में नहीं हो रहा. तो इसीलिए मैं इसको कहता हूँ कि इट इज़ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर. अगर कंसिडर कीजिए कि एक मीडियम एयर है और दूसरा मीडियम ग्लास है, लाइट अगर एयर से निकल के ग्लास में जाता है, तब मैं ये कहूँगा कि इट विल बी द रिफ्लेक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विथ रिस्पेक्ट टू एयर, विथ रिस्पेक्ट टू एयर. एट द सेम टाइम ये जो वैल्यू निकलेगी ग्लास और एयर के लिए, ये भी हमेशा कांस्टेंट रहेगी. कंसिडर कीजिए ये वैल्यू अगर 15 है, तो हर बार जब भी
लाइट एयर से निकल के ग्लास में जाएगा तो ये जो साइन आई अपॉन साइन आर का यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का वैल्यू निकलेगा, ये वैल्यू हमेशा 15 का ही रहेगा यानी कांस्टेंट रहेगा। इसीलिए हम कहते हैं कि ये जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का वैल्यू है ये हमेशा कांस्टेंट रहता है फॉर अ पर्टिकुलर पेयर ऑफ मीडियम। जैसे यहाँ पर अगर ये वैल्यू वाटर और एयर का मीडियम है जिसमें लाइट जो है वो वाटर से निकल के एयर में जाता है तो वैल्यू हम देखते हैं तो हमेशा 10 रहेगा। अगर कंसिडर कीजिए कि एयर से निकल के ग्लास में जाता है तो वैल्यू जो रहेगा वो हमेशा 15 का रहेगा। एट द सेम टाइम अगर आप कंसिडर कीजिए कि लाइट जो है वो एयर से निकल के इनकेस किसी ऑयल में जाता है तो फर्स्ट मीडियम एयर है, सेकेंड मीडियम ऑयल है, उस समय ये कहूँगा मैं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ऑयल विथ रिस्पेक्ट टू एयर, एक्चुअल बेंडिंग जो होगा वो ऑयल के अंदर होगा, तो मैं कहूँगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ऑयल विथ रिस्पेक्ट टू एयर, ये वैल्यू जो रहेगी वो ऑयल एंड एयर के लिए कांस्टेंट रहेगी। फॉर एग्जांपल कंसिडर कीजिए कि ये वैल्यू 20 है, 20 है, तो ये वैल्यू जब भी लाइट एयर से निकल के ऑयल में जाएगा तो ये जो वैल्यू आने वाली है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ऑयल विथ रिस्पेक्ट टू एयर, ये वैल्यू हमेशा हमेशा हर बार हर दफ़ा ये वैल्यू 20 ही की रहने वाली है। इसीलिए हम कहते हैं दैट द रेशियो ऑफ साइन आई अपॉन साइन आर इज इक्वल टू कांस्टेंट फॉर अ पर्टिक्यूलर पेयर ऑफ मीडियम, फॉर अ पर्टिक्यूलर पेयर ऑफ मीडियम। अब यहाँ से ये चीज़ तो समझ में आती है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में, बट कुछ फैक्टर्स यहाँ पर देखते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे हमने बात किया था रिफ्रैक्शन के बारे में, तो एक्चुअल में ये रिफ्रैक्शन होता क्यों है? अगर आप बहुत जनरल सी बात दिमाग में आती है कि लाइट बेंड क्यों होता है, लाइट का डायरेक्शन चेंज क्यों होता है, वैसे आप इसको हायर स्टैंडर्ड्स में और भी डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन अगर सिंपल सा मैं आपको रीज़न उसके लिए बताऊं तो ये होगा कि जब लाइट एक मीडियम से निकल के फॉर एग्जांपल एयर से वाटर में जाता है, तो जब भी लाइट एक मीडियम से निकल के दूसरे मीडियम में जाता है तो लाइट का उस मीडियम के साथ में इंटरैक्शन चेंज होता है। फॉर एग्जांपल अगर आप एयर देखें तो एयर एक बहुत ही खुला खुला मीडियम है जिसमें एयर के पार्टिकल्स बहुत दूर दूर होते हैं, जबकि वाटर अगर आप देखें तो वाटर एयर के कंपैरिजन में एक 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 डेंसर मीडियम है एंड एयर इज़ अ रेयरर मीडियम। एयर जो है वो एक खुला खुला मीडियम है, पार्टिकल्स बहुत दूर दूर रहते हैं तो बहुत सारा स्पेस है, लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर आप वाटर को देखें तो वाटर एक डेंसर मीडियम है, वाटर के पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत नज़दीक रहते हैं, तो लाइट का जो इंटरैक्शन रहेगा एयर मॉलिक्यूल के साथ में थोड़ा डिफरेंट रहेगा और वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ में थोड़ा डिफरेंट रहने वाला है। ये बिल्कुल इस तरह से जैसे आप एक ब्लैंक एक खाली रोड पे अगर आप गाड़ी चलाएंगे तो आपका स्पीड और आपका डायरेक्शन दोनों भी मेंटेन्ड रहेगा, लेकिन वही अगर आप गाड़ी एक ट्रैफिक से भरे रोड पे चलाते हैं तो ऑब्वियसली आपका स्पीड भी चेंज हो जाएगा और आपका डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा। और आप जानते हैं कि जब स्पीड और डायरेक्शन दोनों चेंज होता है तो हम कहते हैं देर इज़ चेंज इन द वेलोसिटी, यानी वेलोसिटी चेंज होगा। तो एग्जैक्टली होता ये है कि लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रांसफ़र करता है तो लाइट का वेलोसिटी चेंज होता है। इसका मतलब लाइट के ट्रांसफ़र का स्पीड एयर में डिफरेंट होगा और लाइट के ट्रांसफ़र का स्पीड वाटर में डिफरेंट होगा। अगर ग्लास की मैं बात करूं तो जिस स्पीड से लाइट एयर में जाता है उतने स्पीड से लाइट ग्लास में नहीं जा पाएगा, तो लाइट का जो स्पीड होगा वो हर मीडियम में कुछ डिफरेंट रहेगा, एयर में डिफरेंट रहेगा, वाटर में डिफरेंट रहेगा, ग्लास में डिफरेंट रहेगा। क्यों? उसका रीज़न ये है कि हर दफ़ा जब लाइट एक दूसरे मीडियम में जाएगा तो उसके वेलोसिटी में चेंज आएगा। इसका मतलब ये है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है, यहाँ पर एक नया टर्म मुझे पता चलता है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एनी मीडियम वो डिपेंड करता है कि लाइट का वेलोसिटी उस मीडियम में कितना है। सो द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एनी मीडियम इज डिपेंडेंट ऑन द वेलोसिटी ऑफ लाइट, वेलोसिटी ऑफ लाइट इन दैट मीडियम, उस मीडियम में लाइट का वेलोसिटी क्या है ये उस पर डिपेंड करता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक और फैक्टर पे डिपेंड करता है और वो फैक्टर ये है कि पेयर ऑफ मीडियम कौन सा है।
जैसा एयर ग्लास के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग रहेगा, ग्लास एयर के कॉम्बिनेशन के लिए जब एयर टू ग्लास ट्रांसफ़र हो रहा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अलग रहेगी, जब ग्लास टू एयर अगर लाइट ट्रांसफ़र हो रहा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अलग रहेगी, जब आप कंसिडर कीजिए कि एयर टू ऑयल अगर लाइट ट्रांसफ़र हो रहा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अलग रहेगी, ऑयल टू एयर अगर लाइट ट्रांसफ़र हो रहा है तो लाइट पास हो रहा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अलग रहेगी। तो इस तरह से वो डिपेंड करता है कि पेयर कौन सा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू डिपेंड करती है कि पेयर कौन सा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू इस पर भी डिपेंड करती है कि मीडियम में वेलोसिटी ऑफ लाइट कितना है। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जिस पर वेलोसिटी ऑफ लाइट डिपेंड करता है और वो होता है कलर ऑफ लाइट, कलर ऑफ लाइट, कलर ऑफ लाइट। जी हाँ, कलर ऑफ लाइट पर भी वेलोसिटी जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ये डिपेंड करता है, क्योंकि कंसिडर कीजिए कि एयर से वाटर में लाइट जा रहा है और ये लाइट रेड कलर का है, ये जो लाइट है ये रेड लाइट है, तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी जब एक रेड लाइट एयर से वाटर में जाता है तो रिफ्लेक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर फॉर रेड लाइट इट विल बी डिफरेंट, फॉर एग्जाम्पल 5, तो ये हमेशा रेड लाइट के लिए 5 रहेगा। तो जब भी कोई रेड कलर का लाइट एयर से निकल के वाटर में जाएगा तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर का वैल्यू हमेशा 5 रहेगा, 5 रहेगा। लेकिन कंसिडर कीजिए कि उसी एयर से वाटर में जो लाइट जा रहा है उसका कलर ब्लू है, सॉरी नॉट ब्लू, कंसिडर कीजिए कि उसका जो कलर है उसका कलर अगर ग्रीन है, अगर उसका कलर ग्रीन है तो वही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर का वैल्यू कुछ डिफरेंट रहेगा, फॉर एग्जांपल मान लीजिए 6 है। तो जब भी कोई ग्रीन लाइट एयर से निकल के वाटर में जाएगा तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमेशा 6 रहेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ये 3 फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। इसमें से नंबर 1 फैक्टर ये है कि मीडियम के अंदर में वेलोसिटी ऑफ लाइट कितना है, फैक्टर नंबर 2 ये है कि मीडियम का कॉम्बिनेशन कौन सा है, एयर ग्लास है, ग्लास एयर है, यानी लाइट कौन से मीडियम से कौन से मीडियम में ट्रांसफ़र हो रहा है, ये कॉम्बिनेशन है। और थर्ड चीज़ ये है कि लाइट का कलर कौन सा है, क्योंकि हर कलर का जो लाइट होता है उसका वेवलेंथ अलग होता है, उसका फ्रीक्वेंसी अलग होता है। ये बिल्कुल इस तरह से है जैसे हर गाड़ी का एक अपना टॉप स्पीड होता है, ये बिल्कुल उसी तरह से है कि हर लाइट का अपना एक फ्रीक्वेंसी और अपना एक वेवलेंथ होता है, हर कलर का अपना एक फ्रीक्वेंसी और अपना एक वेवलेंथ होता है। तो ये हो गई बात रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बारे में। सिंपल से फॉर्म में एक बार फिर से आपको बताता हूँ कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है इट इज़ द रेशियो ऑफ साइन आई अपॉन साइन आर फॉर अ पर्टिकुलर मीडियम, और हर मीडियम के लिए ये जो रेशियो है साइन आई अपॉन साइन आर का ये कांस्टेंट रहेगा। इसको मैं बोलूँगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ सेकेंड मीडियम विथ रिस्पेक्ट टू फर्स्ट मीडियम, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ सेकेंड मीडियम विथ रिस्पेक्ट टू फर्स्ट मीडियम। फर्स्ट मीडियम मान लीजिए कि लाइट एयर से वाटर में जा रहा है तो ये होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर, क्योंकि एक्चुअल में लाइट जो बेंडिंग होगा, लाइट का जो रिफ्रैक्शन होगा वो वाटर में होगा, देयरफॉर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर। अभी यहाँ एक बात समझ लीजिए, जब भी मैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालता हूँ और दोनों में से एक मीडियम वैक्यूम होता है, स्पेशली जब भी लाइट वैक्यूम में से या वैक्यूम से ट्रांसफ़र होता है किसी भी दूसरे मीडियम में, कंसिडर कीजिए कि यहाँ पर वाटर है, तो जब कभी भी लाइट वैक्यूम से वाटर में ट्रांसफ़र होगा, वैक्यूम से वाटर में ट्रांसफ़र होगा, उस समय जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहेगा एक्चुअल में बेंडिंग, क्योंकि लाइट वैक्यूम से वाटर में जा रहा है तो रिफ्रैक्शन वाटर में होगा, तो मैं ये कहूँगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू वैक्यूम ये जो रहेगा इसको मैं हमेशा कहता हूँ कि ये होगा एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर। जब भी लाइट वैक्यूम से किसी मीडियम में जाता है तो
उस समय जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है उसको हम कहते हैं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। फॉर एग्जांपल, जब लाइट वैक्यूम से निकल के वाटर में जा रहा है तब मैं कहता हूँ कि एक्चुअल में उस समय जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू वैक्यूम रहेगा, मैं उसे कहूँगा कि ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर है। इसका रीज़न ये है क्योंकि वैक्यूम में जब हम वैक्यूम कंसिडर करते हैं तो आपको मालूम है कि वैक्यूम एक्चुअली देर इज एब्सेंस ऑफ मीडियम। जब वहाँ पर कोई मीडियम नहीं होता तब मैं कहता हूँ कि ये वैक्यूम है। तो जब वैक्यूम से लाइट वाटर में जा रहा है, इसका मतलब वाटर जितना भी लाइट वाटर के अंदर बेंड होने वाला है, ये पूरी की पूरी क्षमता वाटर की है। वाटर यानी जितना भी लाइट बेंड होगा, फॉर एग्जांपल ये वेसल है, ये लाइट है और ये लाइट वैक्यूम से आ रहा है, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल है। और अब यहाँ पर ये जितना भी ये लाइट जो बेंड होगा, ये लाइट जितना भी बेंड होगा, ये लाइट को बेंड करने की कैपेसिटी सिर्फ और सिर्फ वाटर की है। क्योंकि वैक्यूम, अगर बाहर वैक्यूम है इसका मतलब वहाँ पर कोई मीडियम नहीं है, इट इज़ दी एब्सेंस ऑफ मीडियम। तो उस कंडीशन में लाइट के बेंड करने की जो टोटल कैपेसिटी है वो वाटर की है। इसीलिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू वैक्यूम होता है, मैं उसे कहता हूँ कि ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर है। अब कंसिडर कीजिए कि दूसरा मीडियम वाटर की जगह ग्लास है और लाइट जो है वो वैक्यूम से होकर ग्लास में जा रहा है, तो उस समय जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहेगा वो रहेगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास विथ रिस्पेक्ट टू वैक्यूम। लेकिन मैं जानता हूँ कि वैक्यूम तो कोई मीडियम है ही नहीं, इसीलिए जो भी लाइट का रिफ्रैक्शन होगा वो तो ग्लास करेगा, इसीलिए मैं उसको कहता हूँ एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास, एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास। इसी तरह अगर वैक्यूम से किसी भी दूसरे मीडियम में जब लाइट जाता है, एक्स एक मीडियम है, तो जब वैक्यूम से किसी भी दूसरे मीडियम में लाइट जाता है, लाइट पास होता है, लाइट ट्रांसफ़र होता है, उस समय मैं कहूँगा कि जो एक्स जो मीडियम है उसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहेगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एक्स विथ रिस्पेक्ट टू वैक्यूम जो रहेगा वो हमेशा रहेगा एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो मैं उसे कहूँगा कि ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है एक्स का। अब एक लास्ट पॉइंट जो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ वो फिर से हम बात करेंगे वेलोसिटी के बारे में। एक बार मैंने आपको अभी रिसेंटली ये बताया है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है यानी एन का जो वैल्यू होता है ये डिपेंड करता है, इट इज़ ऑल्सो डिपेंडेंट के उस मीडियम में लाइट का वेलोसिटी कितना है, तो कंसिडर कीजिए कि मुझे कैलकुलेट करना है वेलोसिटी ऑफ लाइट, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ सेकेंड मीडियम विथ रिस्पेक्ट टू फर्स्ट मीडियम। तो मेरे पास एक फार्मूला है जिसको मैं यूज़ कर सकता हूँ, आई हैव टू फाइंड द वेलोसिटी ऑफ लाइट इन फर्स्ट मीडियम, मतलब V1 जिसको मैं कहता हूँ, एंड इट विल बी अपॉन द वेलोसिटी ऑफ लाइट इन सेकेंड मीडियम यानी V2। तो इन केस अगर मुझे पता करना है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ सेकेंड मीडियम विथ रिस्पेक्ट टू फर्स्ट मीडियम क्या है, तो उसके लिए फॉर्मूला ये रहेगा V1 upon V2। अगर मुझे ये पता करना है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ फर्स्ट मीडियम विथ रिस्पेक्ट टू सेकेंड क्या है, तो ये रहेगा वेलोसिटी ऑफ लाइट इन सेकेंड मीडियम अपॉन वेलोसिटी ऑफ लाइट इन फर्स्ट मीडियम। एक लास्ट एग्जांपल के थ्रू इसको देखते हैं कि कंसीडर कीजिए लाइट एयर से वाटर में जा रहा है, तो ये रहेगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर विथ रिस्पेक्ट टू एयर। अगर मुझे ये पता करना है तो मुझे चाहिए होगा वेलोसिटी ऑफ लाइट इन एयर अपॉन वेलोसिटी ऑफ लाइट इन वाटर। और इन केस अगर कंसीडर कीजिए कि लाइट वाटर से एयर में जा रहा है, तो ये रहेगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर विथ रिस्पेक्ट टू वाटर। इन दिस केस मुझे चाहिए होगा वेलोसिटी ऑफ लाइट इन वाटर अपॉन वेलोसिटी ऑफ लाइट इन एयर।
सो इन दिस वे हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस के बारे में मालूम कर सकते हैं. तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है, इट इज़ सिंपली द वैल्यू ऑफ साइन आई अपॉन साइन आर. इट इज़ कॉन्स्टेंट फॉर अ पर्टिकुलर पेयर ऑफ मीडियम. इट इज़ डिनोटेड बाय एन एंड इट इज़ ऑलवेज द इट इज़ ऑलवेज it is also called as the refractive index, and it is the refractive index of second medium with respect to first medium. It depends upon the velocity of light in traveling. It also depends upon the velocity of light while traveling through both of the mediums. So this is about the refractive index. So please don't forget to like this video, share it with your friends, and please don't forget to subscribe the channel. Thank you.